जिन लोगों को ससुराल में ये 3 लोग होते हैं वो महिला अत्यंत भाग्यशाली मानी जाती है। आइए बताते हैं दोस्तों, लेकिन हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं तो जय माता जी ज़रूर लिखिएगा। दोस्तों, शास्त्र में बताया जाता है कि जिन महिलाओं को ससुराल में सास और ससुर होते हैं वो महिला अत्यंत भाग्यशाली मानी जाती है। नंबर 2, जिन महिलाओं को ससुराल में उनके पति के अलावा उनके और भाई और बहन है वो महिला